Funny pockets, smile and mercy sweat eyes. Commas in his hair. Dream with the same body ain't none. Ring up deck and letters on his fingers speak of trouble. Trouble, trouble, trouble. Don't go flexing, boy, you get trouble. Oh, bad boy, messing with that boom, boom, boom. Bad boy, riding on that boom, boom, boom. Bad boy, bad boy, bad boy. चले तू अभी उठा ले तू लगता नहीं दिल मेरा मुझे बुला ले तू डमरू बाजे डम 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 हाथ उठाकर बम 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 भांग न तूरा पी जम पूरा भोले के नाम मेरे साथों जन्म सावन का महीना पावन थाम ले तू मेरा दामन बोली तेरा भक्त जैसे कलयुग का रावण Eagle double G. Eagle double G. Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. It's the one and only Eagle double G. That you cool, but you ain't got a crown. Be watching and learning, cause I show you how. Looking at me like you want my man. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? That little mouse, cause I'm an albatross. Charles. अरे माँ, यकी मुंबई में कोई पुलिस वाला नहीं है जो नजर उठा के अपन के साथ बात कर सके। मुंबई पे राज करता हूँ राज। क्या? अरे पकड़ने की बात छोड़, अपन को कोई टच भी नहीं कर सकता, समझी? ये देख रही, ये देख, असली असली। I'm a bad guy. Duh. I'm a bad guy. So you're a tough guy, like it really rough guy. Just can't get enough guy, just always so buff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm a bad guy. तो सिंपली दोस्तों आप जिस भी रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में चले जाना है। देन यहाँ पे दोस्तों आपको जो लिंक मिल रही है उस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे उसे सिंपली आपको क्रोम के साथ या आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हो उसके साथ जो ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको आई एम नॉट के रोबोट पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको जो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन शो हो रहा होगा तो उस पर यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। देन दोस्तों यहाँ पे आप जो अगले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको जो टाइमर देखने के लिए मिल रहा होगा तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ये 0 हो जाता है तो उसके यहाँ पे आपको नीचे जो प्लीज़ वेट का ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पे आपको जो गेट लिंक का ऑप्शन शो हो जाता है तो वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उस पर क्लिक कर दोगे एक पॉपअप यहाँ पे ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आपको उस पॉपअप विंडो को जो क्लोज कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने जो डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो उस पर क्लिक कर देना और आपका डाउनलोड यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा।